हे परम वंदनीय, सतीत्व की सर्वोच्च प्रतिमूर्ति, संकल्प और आत्मशक्ति का साक्षात प्रतीक माता सावित्री और सत्य, धर्म व निष्ठा के मार्ग पर चलने वाले महाप्रतापी राजकुमार सत्यवान, आज ज्येष्ठ मास की इस अत्यंत पावन अमावस्या तिथि पर मैं समस्त विधि विधान के साथ पूर्ण श्रद्धा और विश्वास से आपके चरणों में नतमस्तक होकर वट सावित्री के इस महान और कष्टकारी व्रत का संकल्प पूर्ण करती हूँ। हे देवी सावित्री, आपका पावन चरित्र उस अजेय और अलौकिक प्रेम की अमर गाथा है जिसने स्वयं काल के चक्र को पीछे घुमा दिया और साक्षात मृत्यु के स्वामी को भी पराजित होने पर विवश कर दिया। आपने जिस प्रकार राजसी वैभव, कोमल शैया और स्वर्ण आभूषणों का मोह त्याग कर अपने पति के साथ वन के कांटों भरे दुर्गम मार्ग को सहर्ष स्वीकार किया, वह प्रत्येक नारी के लिए त्याग का सर्वोच्च उदाहरण है। जब यमराज आपके पति सत्यवान के सूक्ष्म प्राणों को लेकर दक्षिण दिशा की ओर प्रस्थान करने लगे, तब आपने अपने तार्किक ज्ञान, मधुर वाणी और अडिग पतिव्रत धर्म के तेज से उस अंधकारमय मार्ग को भी आलोकित कर दिया। आपकी दृढ़ता देख स्वयं यमराज को रुकना पड़ा और आपकी बुद्धिमानी व धर्मनिष्ठा से प्रसन्न होकर उन्होंने आपको वह दुर्लभ वरदान दिए जिनसे न केवल आपके मृत पति सत्यवान को पुनर्जीवन और 400 वर्ष की लंबी आयु प्राप्त हुई, बल्कि आपके नेत्रहीन सास ससुर को पुनः दिव्य दृष्टि मिली, उनका खोया हुआ विशाल साम्राज्य वापस मिला और आपके पिता के वंश की रक्षा के लिए आपको 100 पुत्रों की माता होने का अखंड वरदान भी प्राप्त हुआ। माता, आपकी वही दिव्य चेतना, वही चमत्कारिक शक्ति और वही अटूट विश्वास आज इस अक्षय वट वृक्ष में साक्षात रूप से समाहित है, जिसे शास्त्रों में पंचावट और देव वृक्ष कहा गया है। इस वट वृक्ष की गहरी जड्ढों में सृष्टि के रचयिता भगवान ब्रह्मा, इसके विशाल और सुदृढ़ तने में जगत के पालनहार भगवान श्री हरि विष्णु और इसकी ऊपर की ओर फैली शाखाओं व जटाओं में संहारक देव महादेव शिव का वास है। मैं इस दिव्य वृक्ष को जल से सींचते हुए और इसके चारों ओर पवित्र कच्चा सूत लपेटकर रक्षा सूत्र बांधते हुए यह मंगल कामना करती हूँ कि जैसे यह बरगद का वृक्ष सैकड़ों हजारों वर्षों की आंधी तूफान को झेलकर भी अडिग खड़ा रहता है और अपनी शीतल छाया से समस्त जीवों को आश्रय देता है, वैसे ही मेरे पति की आयु भी कल्प वृक्ष के समान लंबी हो। उनका यश 10 दिशाओं में सूर्य की भांति दैदीप्यमान रहे, उनका शरीर वज्र की तरह बलवान और रोगमुक्त रहे और उनके जीवन में आने वाली हर बाधा, हर शत्रु और हर नकारात्मक ऊर्जा आपकी कृपा से तत्काल भस्म हो जाए। हे मां सावित्री, मैं प्रार्थना करती हूं कि मेरे दाम्पत्य जीवन में प्रेम, अटूट विश्वास और मधुर सामंजस्य की त्रिवेणी सदा बहती रहे। हम दोनों का साथ जन्म जन्मांतर तक अटूट रहे और हमारे गृहस्थ जीवन में कभी कोई कड़ीडी डचवाहट, संशय या मतभेद का स्थान न हो। मेरे घर परिवार में सदा सुख, शांति, संतोष और लक्ष्मी का स्थायी वास बना रहे। हमारे अन्न धन के भंडार सदा अक्षय रहें और मेरी आने वाली पीढ़ियां आपके आशीष से सुसंस्कृत, बुद्धिमान और सफल बने। इस वर्ष 2026 की इस अत्यंत विशेष पूजा में मैं आपसे यह अभय वरदान मांगती हूं कि मेरे सुहाग के सौभाग्य पर कभी कोई आंच न आए। मेरे सुहाग की रक्षा स्वयं महादेव करें और मेरे जीवन की बगिया सदा हरी भरी रहे। हे न्याय के देवता धर्मराज यमराज, आप सत्य के रक्षक हैं। मेरे परिवार पर अपनी दया दृष्टि बनाए रखें और हमारे घर से अकाल मृत्यु, क्लेश और दरिद्रता के भय को सदा सदा के लिए दूर कर दें। हे वन देवता, हे वट वृक्ष देव, आपकी 108 बार परिक्रमा करते हुए मैं अपने मन के समस्त विकारों का त्याग करती हूँ और सत्य व धर्म के मार्ग पर चलने का दृढ़ संकल्प लेती हूँ। जैसे सावित्री और सत्यवान का पवित्र नाम प्रेम, त्याग और समर्पण के सर्वोच्च शिखर पर युगों युगों से अंकित है, वैसे ही मेरा वैवाहिक जीवन भी समाज के लिए एक आदर्श और प्रेरणा का स्रोत बने। हे जगत जननी, हे प्रकृति स्वरूपा मां, मेरी इस लंबी प्रार्थना, मेरी निष्काम भक्ति और मेरे इस निर्जला उपवास को अपनी कृपा से स्वीकार करें और मुझे वह दिव्य अखंड सौभाग्यवती होने का वरदान दें जिसे समय और परिस्थिति की कोई भी शक्ति कभी छीन न सके। आपकी जय हो माता सावित्री, आपकी जय हो सत्यवान, जय वट वृक्ष देवता, जय हो त्रिदेवों की। मुझे शक्ति दो, मुझे भक्ति दो, मुझे शांति दो और मेरे सुहाग को अमृतत्व का वरदान प्रदान करो। एयूएम सावित्रियाय नमः, एयूएम सत्यवते नमः,
एयूएम वटवृक्षाय नमः, मेयूएम यमराजाय नमः, एयूएम नमो भगवते वासुदेवाय। जय सत्यवान सावित्री। कल्याणम भवतु, मंगलम भवतु, शुभम भवतु। मेरी पूजा सफल हो, मेरा सुहाग अमर हो, अखंड सौभाग्यवती भव। सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके, शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते।